बिना दवाई के स्नोरिंग खर्राटों से कैसे बचा जा सकता है? चंद एक इकदामात करके हम खर्राटों से बच सकते हैं। मतलब ये कि हमें राइट या लेफ़्ट साइड पे सोना चाहिए, सीधा बिल्कुल नहीं सोना चाहिए। नंबर 2 ये है कि अपने सर को जो है ना बाकी जिस्म से थोड़ा ऊंचा रखें, तो भी आप स्नोरिंग और खर्राटों से बच सकते हैं। लिमिट योर अल्कोहल और अवॉइड अल्कोहल का इस्तेमाल जो है ना उसको बंद करें, खर्राटों से बच सकते हैं। और अपना वज़न जो है ना वो कम करें, फिर भी आप खर्राटों से बच सकते हैं। वो खर्राटे जो आपको निज़ाम तनफ़्फ़ुस में इन्फेक्शन की वजह से आते हैं, तो उसके लिए ज़रूरी होता है कि आप कुछ एक बुनियादी टेस्ट करवाएं और डॉक्टर से मशावरत करने के बाद इसकी बाकायदा ट्रीटमेंट करवाएं। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।